मुख्यमंत्री जी का सबसे फेवरेट टूल, फेवरेट खिलौना वो था बुलडोजर। मुख्यमंत्री जी का सबसे फेवरेट खिलौना उनका बुलडोजर था। अब उनका खिलौना वो बुलडोजर कहाँ है? जब इतनी बड़ी घटना उत्तर प्रदेश में हो गई और पूरा उत्तर प्रदेश जानता है जिन गाड़ियों से चले जाते थे वो गाड़ियां कहां से आई हैं, वो पैसे का कहां है? हमारे छोटे से छोटे ठेकेदार 10 लाख का ठेकेदार अगर है तो ईडी सीबीआई इनकम टैक्स होता है, और आपके प्रदेश में भी न जाने कितने विपक्ष के नेताओं से ईडी सीबीआई इनकम टैक्स हुआ।